हेलो गुड मॉर्निंग। आज है 31 जनवरी और टाइम हो रहा है 12:15। मैंने अब तक लॉगिन नहीं किया है। सबसे पहला एक काम है कि बाइक को सर्विसिंग करना है और दूसरा काम है जो वो ये चश्मे का नंबर चेक करवाना है। तो चश्मे का नंबर का अपॉइंटमेंट लेंस कार्ड से मैंने ले ली और वो आने वाले हैं 12:30 का अपॉइंटमेंट होने वाला है। अपॉइंटमेंट के बाद सीधा मैं करूँगा कांटेक्ट HM। ये देखो इनका HM का वर्कशॉप का नंबर है यहाँ पे लिखा हुआ है, तो उनको कांटेक्ट करूँगा और देखूँगा कि कैसे क्या सीन है। उन्होंने बोला था कि 9 बजे आओ, लेकिन 9 बजे पॉसिबल नहीं हुआ क्योंकि थोड़ा इधर उधर काम भी रहता है, तो पॉसिबल नहीं हुआ। लेकिन देखते हैं क्या होता है। और क्या, और कुछ नहीं, लेंस कार्ड को आने दो, दिखाता हूँ, ठीक है। पूरा स्क्रैचेस वगैरह है, तो मैं लाइट लगाता हूँ। स्क्रैचेस वगैरह बहुत कुछ आया है उसमें फ्रेम में। लेंस कार्ड से किया था? हाँ लेंस कार्ड का ही है फ्रेम। आपका एप्लीकेशन होगा ना? हाँ है। ये मंगाया था ना? हाँ नवंबर 23 2023, एक साल हो गया। हाँ, एक साल होके भी चला गया वो। हाई पावर है ना आपको? सिलेंड्रिकल में हाई पावर। हाँ ब्रांड का एक OTP आया होगा आपको। ये स्टार्ट करो। मैंने नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या होता है, कस्टमर के पास ऑन टाइम आने के बाद हम लोग को एक ये रहता है, या वो वाला लेते हो आप
लेना यही रहता है। अच्छा, मतलब आधी OTP देना है, फिर अपना स्टार्ट करना है। आपको तो आती है, मैं आने के बाद तो भूल जाता हूँ, हमेशा भूल जाता हूँ। 30 मिनट्स से ज़्यादा हो गया आपको। नहीं अच्छा, आपका है अभी तो OTP वगैरह कुछ नहीं आएगा ना? नहीं, वो एंड में आता है जब आपको ये लगाना होगा। राहुल है ना आपका नाम? हाँ। आपकी फ्रेम का इससे सिमिलर। हाँ, इससे सिमिलर वाला इसी भी चलेगा इसमें कलर मिल जाए। सेम ही है क्या? नहीं, इसमें थोड़ा डिफरेंस है, इसके आगे थोड़ा अलग है। अच्छा, छोटा वाला चाहिए, छोटा वाला, बड़ा वाला नहीं चाहिए, क्योंकि छोटा वाला है थोड़ा सा अच्छा लगता है। ये वाला साइज़ क्या आपका? पता नहीं। एम है। अच्छा, M है। और ये है स्टार्टिंग चालू होती है। अच्छा। और एंटी ग्लेयर प्रीमियम आ जाता है फिर। हाँ। उसके बाद फिर ब्लू एसेंशियल होता है जिसमें ब्लू कट ऐड हो जाता है। एंटी ग्लेयर में सिर्फ एंटी ग्लेयर लेंस आती है और ब्लू एसेंशियल में ब्लू कट और ब्लू कट प्रीमियम में दोनों ऐड हो जाता है, जैसे कि ये। अच्छा, ये आपको ब्लू कट एंटी ग्लेयर, डबल साइड एंटी ग्लेयर, यूवी प्रोटेक्शन दे देता है। इसका थिकनेस जो आपका जो पावर हाई पावर रहता है उसको जो अगर आप देख रहे हो तो वो थोड़ा सा लगेगा कि नॉर्मल स्पेक्स है, ऐसा ज़्यादा बड़ा मोटा नहीं लगता। वो स्क्रैच रेजिस्टेंट होता है, वाटर रेजिस्टेंट होता है और फिर डबल साइड एंटी ग्लेयर रहता है ये। अच्छा। एंटी ग्लेयर जो रिफ्लेक्ट करता है ना रेज, जैसे लाइट के रेज हो गए, तो वो चुभती नहीं आपको आँखों में। अच्छा। जिससे आपको जो लोकल स्टोर में आपने जो बनाया था जिसमें पानी आ रहा था तो वो इफेक्ट कम हो जाता है, हेडेक कम हो जाता है आपको उससे। तो इसका टोटल कॉस्ट कितना जा रहा है? इसका हाँ। इसका आप फॉर सिंगल 2200 ब्लू एसेंशियल में आपने लिया था प्रीमियम, ब्लू कट प्रीमियम, जिसमें सब आता है ये। और ये 2200 में आता है, और एंटी ग्लेयर लेते हो तो 1500 में आता है। तो टोटल कॉस्ट कितना जाता है फ्रेम और प्लस ग्लास का? मतलब ये पूरा एक साथ ही है, टोटल ये जो अमाउंट बोल रहा ना, ये टोटल अमाउंट ही है। कितना है टोटल? अगर एक लेते हो तो 3200 पड़ता है ब्लू प्रीमियम। हाँ। अगर ब्लू एसेंशियल लेते हो तो 2200, और अगर एंटी ग्लेयर प्रीमियम लेते हो तो 1500, अगर एंटी ग्लेयर लेते हो तो 1200। एंटी ग्लेयर प्रीमियम में क्या आएगा? एंटी ग्लेयर प्रीमियम में सर आपको एंटी ग्लेयर दोनों साइड आएंगे। हाँ। और इसमें ये आएगा स्क्रैच रेजिस्टेंट आएगा, 6 मंथ वारंटी आएगा। और वो थिकनेस का जो मैंने बताया, वो पावर थिकनेस अपने लेंसेज एडजस्ट कर लेता है वो। तो फिलहाल के लिए यही कर दो, फिर बाद 1500 वाला। हाँ हाँ ठीक है सर। ब्लैक कलर ना? हाँ ब्लैक। ब्लैक कलर। अच्छा, आपके पास ऑलरेडी कूपन कोड होते हैं? हाँ, वो तभी कम करते हैं। ठीक है, कितना? 1500? 1500 आ जाएगा, 1500 में हो जाएगा। राहुल ये है आपका पावर, लेकिन आपको उसमें चेंज करना पड़ेगा। ये फ्रेम रहेंगी, हाँ, और ये पावर में चेंज कर देता हूँ। ठीक है। वो एप्लीकेशन में भी अपडेट हो जाएगा ना? एप्लीकेशन में भी अपडेट हो। ठीक है। तो दोस्तों, लेंस कार्ड का अपॉइंटमेंट हो चुका है ख़त्म। मेरा चश्मे का नंबर थोड़ा सा घटा भी है, थोड़ा सा बढ़ा भी है। तो 1 घंटे के बाद सब कुछ डिस्कशन करने के बाद मैंने एक फ्रेम को ऑर्डर प्लेस किया है, जिसकी कॉस्ट है टोटल ओवरऑल मैं आपको बता दूं, डिलीवरी चार्जेस एंड अपॉइंटमेंट का चार्जेस इंक्लूड करके और फ्रेम का चार्जेस इंक्लूड करके 1630 रुपये का चश्मे का फ्रेम है। ऑनलाइन पेमेंट हो चुका है, वो 2 दिन के अंदर आ भी जाएगा। और
बहुत सारे ऑप्शन है, मतलब लिटरली इतना इतना कलेक्शन लेके आए थे वो कि बहुत ख़तरनाक वाला ऑप्शन है। लेकिन ठीक है, अपना बजट इज़ एवरीथिंग, बजट में रह के हुए करना है। और ये 1 साल का अपना खर्चा है, क्योंकि बहुत सारे स्क्रैचेस आए हुए उसके ग्लासेस पे, तो चेंज करवाना तो ज़रूरी है। तो ठीक है, अभी दूसरा अपना काम बाकी है, वो है गाड़ी की अपॉइंटमेंट, सर्विस अपॉइंटमेंट, सर्विस करवानी है ना बाइक को, तो अभी उसका देखते हैं। चलो, गाडी सर्विस करायची आहे, त्यासाठी अपॉइंटमेंट बुक करायची होती मागील 2 दिवस। मला आजचीच पाहिजे, मला आजच गाडी सर्विस करायची आहे। हॅलो, अच्छा, ये लिफ्ट का टोन भी ऐसा ही है, कुछ बिल्डिंग में जाता हूँ ना तो लिफ्ट का टोन भी ऐसा ही है, कॉपीराइट ना है। हेलो मॅम, बाईकची सर्व्हिसिंगची अपॉइंटमेंट बुक करायची होती, पण ॲप्लिकेशन चालतच नाही मागील 2 दिवसांपासून, तर मला आज काही करून गाडी सर्व्हिस करून पाहिजे होती। 2:04 झालेत, मी 1 वाजता फोन केला होता, तर ते मॅडम बोलल्या की तुम्हाला फोन करतील म्हणून। मला भेटेल कधी गाडी? काय वेटिंग वगैरे आहे का तिथे आता सध्या गाड्यांची? किती गाड्या आहेत मॅडम? 40 गाड्या आहेत, 6 वाजता कसे भेटेल गाडी? मुश्किल आहे ना। अच्छा, ठीक आहे, मी लवकरात लवकर येण्याचा प्रयत्न करतो। हाँ, बुकिंग करा, पण तुम्ही टायमिंग काय टाकाल? ओके ओके, 2:30 वाजताच्या आसपास येतो मी। मग गाडी नंबर वगैरे काय देऊ? ओके ओके, ठीक है चालेल। 40 गाड़ियों की वेटिंग है दोस्तों शोरूम में, सॉरी सर्विस सेंटर में, और दिन के एंड तक सारी गाड़ियां दे दी जाएंगी। 2 बज रहे हैं, 3, 4, 5, 6, 4 घंटे उधर मरवाना पड़ेगा। अच्छा, गावात ॲप्लिकेशनला सुधारा पहिले। दोस्तों बाइक मिल गई सर्विस करके, लेकिन अभी फ़िलहाल जो टाइम हो रहा है ना, वो कितने बज रहे हैं, 1 मिनट रुको, 8:20 हो रहे हैं, दिख रहा होगा तो 8:20 हो रहे हैं। गाड़ी सर्विस हो चुकी थी और 1.5 घंटा हुआ, उन्होंने दिया ही नहीं, मतलब फ़ोन करते नॉर्मली, उन्होंने फ़ोन किया ही नहीं। अब क्या बोलने का उनको, पूरा दिन गया अपना पूरा। पीछे बैकग्राउंड कैसा दिख रहा है मुझे नहीं पता। ठीक है, एक दोस्त आ रहा है, उसको केबल देना है, उसके लिए यहाँ से मैं वेट कर रहा हूँ। ठीक है।